एक बहुत गहरे जंगल में, जहां रात को तारे भी पेड़ों के पीछे छुप जाते थे, एक पुराना पेड़ था। इतना बड़ा पेड़ कि उसकी जड़ों ने आधा जंगल थामा हुआ था। इतना ऊंचा कि उसकी चोटी पर सिर्फ बादल बैठे थे। सब जानवर उस पेड़ को बाबा पेड़ कहते थे। और बाबा पेड़ सुनता सबकी, लेकिन बोलता कुछ नहीं था। उसी जंगल में था एक छोटा सा तोता, मिट्ठू। मिट्ठू के पर बहुत रंगीन थे, लाल, पीले, नीले। लेकिन उसकी आवाज बिल्कुल पतली सी थी, कांपती हुई, धीमी। जब भी मिट्ठू गाता, कोई नहीं सुनता था। शेर अपनी नींद में करवट लेता, हाथी पानी पीता रहता, बंदर एक दूसरे से बातें करते रहते। तुझसे नहीं होगा मिट्ठू, एक दिन बड़े तोते ने कहा। तेरी आवाज में दम नहीं। मिट्ठू चुप हो गया, दिल टूट गया। कुछ दिन बाद जंगल में सूखा पड़ गया। नदी सूख गई, पत्ते झड़ गए, जमीन तपट गई। पानी का एक भी चश्मा नहीं रहा पूरे जंगल में। जानवर परेशान हो गए। बड़ी बड़ी जानवर बैठे सोचते रहे, क्या करें, कहां जाएं। कोई रास्ता नहीं सूझ रहा था। मिट्ठू अकेले बाबा पेड़ की एक डाली पर बैठा था, उदास, चुप। तभी उसकी छोटी सी आंखों ने कुछ देखा। दूर, बहुत दूर, पहाड़ के पीछे एक हरियाली। पेड़ थी, पानी था, जमीन गीली थी। लेकिन वो जगह इतनी दूर थी कि कोई बड़ा जानवर वहां नहीं पहुंच सकता था। रास्ता बहुत टेढ़ा मेढ़ा और पहाड़ी था। लेकिन एक छोटा सा तोता पहुंच सकता था, पोपट। मिट्ठू उड़ा, अकेले, बिना कुछ बोले। रास्ता मुश्किल था, तेज हवा थी। उसके छोटे पर थक रहे थे। कई बार उल्टा चक्कर खाया, कई बार घबरा गया, लेकिन रुका नहीं। घंटों बाद वो पहुंच गया उस जगह। पानी था, सच में था। मिट्ठू वापस आया, हांफते हुए, थकते हुए। जंगल के बीच में खड़ा हुआ और अपनी पतली कांपती आवाज में चिल्लाया, पानी मिला, पानी मिला, पहाड़ के पीछे, मैं ले जाऊंगा सबको। किसी ने नहीं सुना। फिर से चिल्लाया, पानी मिला। इस बार एक गिलहरी ने सुना। गिलहरी ने बंदरा को बताया, बंदरा ने हाथी को, हाथी ने शेर को। और फिर पूरा जंगल मिट्ठू को देखने लगा। शेर ने कहा, तू तू दिखाएगा रास्ता? मिट्ठू डरा, कांपा, लेकिन बोला, जी मैं छोटा हूं, लेकिन मैंने देखा है रास्ता। आप सब मुझ पर भरोसा करें। जंगल में खामोशी छा गई। फिर बूढ़े हाथी ने घुटना टेका मिट्ठू के सामने। हम तैयार हैं छोटे दोस्त। मिट्ठू आगे था। उसकी पतली आवाज जंगल में गूंज रही थी, इधर आओ, अब सीधा, अब थोड़ा नीचे, बस थोड़ा और। रास्ता टेढ़ा था, पहाड़ी था, लेकिन मिट्ठू जानता था हर मोड़। और पूरा जंगल, शेर, हाथी, हिरन, बंदर, गिलहरी, सब उसके पीछे चल रहे थे, एक छोटे से तोते के पीछे। जब वो पहुंचे उस जगह, पानी देख के सब दौड़े, पीने लगे, नहाने लगे। कोई रोया, कोई हंसा। मिट्ठू एक पत्थर पर बैठा देख रहा था सबको। शेर पास आया, बोला, तूने आज सब बचाया मिट्ठू। मिट्ठू ने कहा, मैंने तो सिर्फ देखा जो दूसरों ने नहीं देखा। शेर बोला, यही तो सबसे बड़ी ताकत है। रात को सबने मिलकर खाना खाया, पानी पिया, आग जलाई, और मिट्ठू ने गाया, वही पतली कांपती आवाज में। इस बार पूरा जंगल चुप हो गया सुनने के लिए। बड़ी तूती ने आकर कहा, माफी मिट्ठू, मैंने गलत कहा था। मिट्ठू मुस्कुराया, कोई बात नहीं भाई, आवाज में दम होना जरूरी नहीं, इरादे में दम होना जरूरी है। पट्टू बढ़िया। उस दिन के बाद मिट्ठू जंगल का सब छोटा और सबसे जरूरी जानवर बन गया। और बाबा पेड़ ने पहली बार अपनी एक डाली धीरे से मिट्ठू के ऊपर झुका दी, जैसे कह रहा हो, शाबाश मेरे बच्चे। आवाज बड़ी होनी जरूरी नहीं, बात सच्ची होनी चाहिए।